ये गाड़ी आई है हमारे पास टो होके। इसमें है स्टार्टिंग इशू। हम इसे चेक करेंगे। मारते हैं इसकी सेल्फ। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अब हम आगे जाके चेक करते हैं। स्विच लगाते टाइम इस फ्यूल पाइप में फ्यूल आना चाहिए, जो कि नहीं आ रहा। सेल्फ दो। आप देख सकते हैं कि इसमें फ्यूल नहीं आ रहा। हम इसके फ्यूज वगैरह चेक करते हैं। हमारे सभी फ्यूज ओके हैं। हम वायरिंग में करंट वगैरह, अर्थ वगैरह चेक करते हैं। इग्निशन लगाते टाइम इनमें करंट आना चाहिए, जो कि नहीं आ रहा। हमें इसका हेडलाइट स्विच को बाहर निकालना पड़ेगा। इसका तरीका, इसे राइट टू लेफ़्ट टू पुश टू राइट करके इसे खींचना है। इसके कपलर को निकाल, हमने इसकी निकाल लिए मेन पंप की रिले। तो अब इसे हम न्यू लेके आए हैं। इसे हम चेंज करेंगे। करते हैं फिटिंग और करते हैं कार स्टार्ट। इग्निशन ऑन। सेल्फ गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं इंजन भी ओके है। हमारा जो प्रॉब्लम हो गई है ओके। हमने फिर से स्टार्ट की, ऑफ की, स्टार्ट की, ऑफ की, डन। हमारी प्रॉब्लम हो गई है सॉल्व।